ओ भाई हो गई 15 अगस्त हमारी, डैम वालों ने कर दिया 15 अगस्त। देखो भाई बेड़िया भाई झंडा लगा के खड़ा है। अब तो यही भाई हमारा ट्रांसपोर्ट है, इसी से आना जाना है। गाड़ियाँ और वो तो बंद ही हो गया भाई। 15 अगस्त की शुभकामनाएं होगी भाई। सरकार भी साली क्या बताएं भाई, गाली भी नहीं दे सकते अब। 15 अगस्त है ना।